हेलो एवरीवन, वेलकम टू बैक बेंचर्स यूट्यूब चैनल। सो गाइस, इस वीडियो में हम जो है SSR और AA के लिए बेस्ट स्ट्रेटेजी देखेंगे जो मेरे अकॉर्डिंग हो सकती है। ठीक है, मगर उससे पहले अगर अभी तक आपने परीक्षा ऐप को डाउनलोड नहीं करा है तो आप इसे डाउनलोड कर लीजिए। आपको SSR, AA, एयरफोर्स सेक्शन वाई और इंडियन आर्मी के लिए भी जो टेस्ट सीरीज़ है वो अवेलेबल है। आपको इसे भी बाई कर सकते हैं। अगर आप बाई करते टाइम बेंचर 40 इस कोड का यूज़ करते हैं तो आपको 40% ऑफ मिलेगा यहाँ पे। ठीक, तो आप अगर चाहें तो बाई कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसका, तो वहाँ से जाइए और परचेज़ कर लीजिए। ठीक है गाइस, कोई ज़्यादा इतनी कॉस्ट नहीं है, आप इजीली अफोर्ड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। सो गाइज़, ये जो स्ट्रेटेजी है ये आप देख सकते हैं यहाँ पे 60 डेज़ की स्ट्रेटेजी है। और अगर आप 60 डेज़ तक इस प्लान को फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली जो वर्दी है ये आपकी होगी, 100% आपकी होगी। बस आपको पूरी लॉयल्टी के साथ में स्ट्रेटेजी को फॉलो करना होगा। ठीक है, कौन सी बुक्स इंपॉर्टेंट हैं, कौन से यूट्यूब में आपको कहाँ से पढ़ना है, इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन से हैं, सब मैं आपको बताऊँगा। ठीक है, तो PDF की तरफ चलते हैं। मैंने PDF क्रिएट किया हुआ है पूरा स्ट्रेटेजी का। ठीक है, उसका जो है PDF आप टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड भी कर सकते हैं, वहाँ पे मैं इसे डाल दूँगा। लेकिन इतना आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि मैंने अपने हिसाब से लिखा हुआ है। आपको बस मेरी बातों को सुनना है, जो भी मैं आपको बताऊँगा उन पॉइंट्स को आपको याद रखना है। ठीक है, सो गाइज़, यहाँ पे स्ट्रेटेजी मैं लेके आ चुका हूँ। अब देखिए, ये AA SSR के लिए स्ट्रेटेजी है। ज़रूरी नहीं है कि जो मैं स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ वही आपके लिए 100% सही है। आप वीडियो को देखिएगा, अगर आपको स्ट्रेटेजी अच्छी लगती है, आपको लगता है कि हाँ ये आपके लिए बेनिफिशियल होगी, तभी आप इसे फॉलो करें। आप इसे फॉलो करने के लिए बाध्य नहीं हैं। अगर आपके पास अपनी कोई स्ट्रेटेजी इससे भी अच्छी है तो आप उसे फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, बस आपका जो मोटिव है वो लास्ट में यही होना चाहिए, सिलेक्शन, चाहे वो कैसे भी मिले। ठीक है, तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं, इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंडियन नेवी AA SSR। AA आपकी टेक्निकल पोस्ट होती है, SSR की नॉन टेक्निकल होती है। एग्ज़ाम दोनों का एक ही होता है, बस थोड़ा सा ही डिफरेंस है। सैलरी AA में ज़्यादा होती है और अगर वर्क आप देखो तो AA में ही ज़्यादा है। SSR में आपकी जो है ईज़फुल लाइफ हम जो है बोल सकते हैं SSR की होती है, लेकिन सैलरी कम होती है। AA टेक्निकल पोस्ट के लिए होती है, SSR नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए होती है। SSR की जो कट ऑफ होती है वो स्टेट वाइज लगती है और AA की ओवरऑल लगती है, ऑल इंडिया। टोटल क्वेश्चन आपको 100 क्वेश्चन मिलते हैं। ठीक है, 100 क्वेश्चन टोटल आते हैं, 100 ही नंबर के वो होते हैं। टाइम आपको 60 मिनट मिलता है। हमारा टारगेट क्या रहेगा? हमारा टारगेट रहेगा 70 अटैम्प्ट और 65 क्वेश्चन जो है उसमें सही होने चाहिए। इस स्ट्रेटेजी के साथ में आपको पढ़ना है। एक बात का ध्यान रखिएगा, जब भी आप AA SSR के लिए तैयारी करते हैं या किसी भी एग्ज़ाम के लिए ऐसे के लिए तैयारी करते हैं जिसमें आपको कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन अटैम्प्ट करने होते हैं, तो वहाँ पे क्वेश्चन नहीं आते हैं, वहाँ पे क्वेश्चन हार्ड नहीं आते हैं। लेकिन जो क्वेश्चन होते हैं वो इस हिसाब से होते हैं, शुरू में हार्ड और लास्ट में इजी या मॉडरेट। तो उसी हिसाब से आपको पढ़ना भी है। ठीक है गाइस, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अभी से। तो 4 सब्जेक्ट्स के अंदर जो है आपका बटा होता है ये सेक्शन। 25-25 क्वेश्चन जो है आते हैं, फिजिक्स से, इंग्लिश से, मैथ से और रागा से। रागा के अंदर होता है आपका रीजनिंग और जीके दोनों। ठीक, फिजिक्स में आपके जो 25 क्वेश्चन आते हैं ये पहले तो इजी टू मॉडरेट आते थे, लेकिन अभी लास्ट 3 बार से ये मॉडरेट टू हार्ड हो गए हैं। फिजिक्स और मैथ्स जो है लेवल थोड़ा सा इंक्रीज़ हुआ है लास्ट टाइम से। बाकी इंग्लिश और रागा ये बिल्कुल सेम है। रागा के अंदर एक बात आपको ध्यान रखनी है, रागा का जो पैटर्न होता है वो डेफिनेट नहीं है। अगर आपको रीजनिंग के क्वेश्चन ज़्यादा मिलते हैं तो आपको जीके के क्वेश्चन कम मिलेंगे। अगर आपको जीके के क्वेश्चन ज़्यादा मिलते हैं तो रीजनिंग के क्वेश्चन फिर आपको कम मिलेंगे। ऐसे जो है आपका रागा का सेक्शन ये बटा होता है, लेकिन इसमें आप इसे क्वालिफाई कर जाएंगे। मैं अभी आपको पूरा स्ट्रेटेजी बताऊँगा, ईजिली आप कर सकते हैं सारा, कोई हार्ड नहीं है इतना। तो टारगेटेड सेक्शन जो है हमारे कौन से हो सकते हैं? ठीक, मतलब जहाँ से हमको स्कोर गेन करना है। आप देख सकते हैं 25 क्वेश्चन 25 क्वेश्चन 25 क्वेश्चन 25 क्वेश्चन। मगर तो अब यहाँ से हमें इतना समझ में आता है कि अगर हम अपने किसी एक सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग कर लें, इतना स्ट्रॉन्ग कर लें कि वहाँ से हम 20 मार्क्स गेन कर सके, तो हमारा जो है आप ये मान के चलो 50% काम हो गया है। अब हमें 50% काम करना है। उस 50% में हमें देखिए, यहाँ से 20 क्वेश्चन अगर आप निकाल लेते हैं किन्हीं भी 2 सेक्शन से तो 40 मार्क्स आपके हो जाएंगे।
जो भी आपके स्ट्रॉन्ग 2 सब्जेक्ट हैं, मान लो किसी का इंग्लिश स्ट्रॉन्ग है, मैथ्स स्ट्रॉन्ग है, तो आप पूरी कोशिश करिए कि यहाँ से आप 40 क्वेश्चन आउट ऑफ 60 करेक्ट कर दें, फिर आगे आपको कोई भी लोड नहीं लेना है। तो मेरी बात आप समझ गए होंगे। जो आपका पहले से ही मजबूत हथियार है उसे हम और मजबूत करेंगे, और जिसमें हम बिल्कुल वीक हैं उसमें हम इतना कर लेंगे कि हम पास कर जाएं। उसमें जो हमारा बिल्कुल वीक है उसमें हम पास कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। रागा इजी टू मॉडरेट होता है, मैथ्स भी इजी टू मॉडरेट होता है, इंग्लिश इजी आता है, बिल्कुल कोई दिक्कत घबराने वाली बात नहीं है। फिजिक्स मॉडरेट टू हार्ड आता है। ठीक, सबसे पहले टारगेट सेक्शन, जहाँ तक मैं बात करूँ 90% जो आप होंगे, आप में से जो 90% का स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट होगा वो होगा मैथ्स और इंग्लिश। 90% कैंडिडेट का मैथ्स और इंग्लिश, तो आपको इन्हीं 2 सब्जेक्ट्स को फोकस करना है। बाकी अगर आपका फिजिक्स और रागा स्ट्रॉन्ग है तो आप इन्हें और स्ट्रॉन्ग करिए। मेरे कहने का मतलब है कि आपके कोई भी 2 सब्जेक्ट आपको इसमें चूज़ करने हैं जो भी आपके अच्छे हैं, और उन पे आपको ज़्यादा काम करना है। आप उन्हें ज़्यादा टाइम अपना दे सकते हैं क्योंकि वो आपके फेवरेट में इंटरेस्ट रखते हैं। ठीक, तो टारगेट सेक्शंस जो होंगे आपके वो इस प्रकार होंगे, पहले इंग्लिश, फिर मैथ्स, फिर रागा और फिजिक्स। फिजिक्स जो है काफ़ी मॉडरेट से हार्ड लेवल तक की इसमें आती है, तो फिजिक्स में हम ज़्यादा छेड़खानी कुछ करेंगे नहीं, ना वहाँ पे ज़्यादा अटैम्प्ट करेंगे। 10 से 12 क्वेश्चन हम 10 से 12 नंबर जो हम इसमें ले आएंगे, मतलब 15 अटैम्प्ट का जो है हमारा टारगेट होगा। 15 अटैम्प्ट अगर हम सही कर लेते हैं तो फिर भी अगर 1-2 क्वेश्चन गलत हम मान लेते हैं, 12 नंबर आपके ईजिली यहाँ से आ जाएंगे। उसके अलावा हमारा टारगेट होना चाहिए 20 नंबर का, मैथ्स का होना चाहिए 15 से 18 के बीच में हम ले आएँ, रागा में भी 15 मिनिमम तो ले आएँ, और फिजिक्स में 10 से 12। बुक्स की बात कर लेते हैं। बुक्स कौन कौन सी आपके लिए अच्छी रह सकती हैं, सारी बुक्स के लिए मैं बताऊंगा आपको। इंग्लिश के लिए अगर मैं बात करूं तो वोकेबलरी के लिए लूसेंट आती है A.K. ठाकुर की, स्पेशली एयरफोर्स के लिए वो आती है, नेवी और एयरफोर्स दोनों में काम करेगी। वोकेबलरी आपको वहीं से पढ़नी है, मैं बता देता हूँ। उसके अंदर आपको 400 के लगभग सिनोनिम्स, 1000 के लगभग आपको एंटोनिम्स मिलेंगे। उसके बाद में फिर 500 के लगभग आपको वन वर्ड मिलेंगे, सॉरी 500 नहीं, 300 के लगभग आपको वन वर्ड मिलेंगे। 500 के लगभग आपको मिलेंगे उसमें इडियम्स एंड फ्रेजेस, और फिर 500 के लगभग ही उसमें आपको मिलेंगे जो मिस स्पेल्ट वर्ड होते हैं। इनमें से आपको टारगेट बनाना है। जैसे 60 डेज़ की स्ट्रेटेजी है, तो इन 60 डेज़ में आप उन्हें बांट लीजिए कि मुझे 10 सिनोनिम्स, 10 एंटोनिम्स और 10 वन वर्ड डेली याद करने ही करने हैं। ये आपको 30 मिनट का टाइम लगेगा। इन्हें आप अगर सच्चे मन से आप पढ़ाई करने बैठेंगे तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ 30 मिनट का टाइम आपको लगेगा, तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। ठीक है, वोकेबलरी। रूल्स के लिए अगर मैं बात करूँ, बेस्ट बुक, सबसे अच्छी बुक है ए मिरर ऑफ कॉमन एरर। ए मिरर ऑफ कॉमन एरर के अंदर क्या है, 10 से 12 टॉपिक हैं टोटल। उन 10 से 12 टॉपिक में क्या है, पहले मान लो जैसे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट है चैप्टर का नाम, ठीक है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। तो जैसे ही आप चैप्टर को ओपन करोगे उसके 15 से 16 आपको रूल्स मिलेंगे। उन रूल्स को आपको 5-6 बार रिवाइज़ करना है। जब आप 5-6 बार उसे पढ़ लेंगे तो वो बिल्कुल आपके दिमाग में रट जाएंगे। उसके बाद में जैसे ही चैप्टर फिनिश होता है, लास्ट में 50 एरर्स दिए हुए हैं, 50 क्वेश्चन है एरर के ऊपर। अगर आप उन 50 क्वेश्चन को 5 बार लगा लेते हैं और इन रूल्स को 5-6 बार रिवाइज़ कर लेते हैं, तो मैं गारंटी लेता हूँ रूल्स आपके दिमाग में बिल्कुल सट जाएंगे, बिल्कुल एकदम बैठ जाएंगे अच्छे तरीके से। तो ए मिरर ऑफ कॉमन एरर सबसे बढ़िया बुक है रूल्स के लिए। यहाँ पे मैं लूसेंट आपको क्यों सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, जो लूसेंट की बुक है एयरफोर्स की, उसमें इतने सारे रूल्स हैं, हर चैप्टर में 30-30 रूल्स। तो और जो 30 रूल्स है ना, मतलब जो ए मिरर ऑफ कॉमन एरर है उसमें 2-3 रूल्स एक साथ दिए हुए हैं, आप जो है समझ सकते हैं, लेकिन लूसेंट के अंदर समझने में प्रॉब्लम होती है उन्हें। ठीक, तो इसलिए मैं आपको ए मिरर ऑफ कॉमन एरर सजेस्ट कर रहा हूँ। आपके लिए जो है बहुत अच्छी खुशी की बात यह है कि ए मिरर ऑफ कॉमन एरर जो है ये प्ले स्टोर पर भी अवेलेबल है, आप वहाँ से इस बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। लूसेंट की वोकेबलरी की बुक अगर आपके पास नहीं है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। बाय करने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको सिर्फ वोकेबलरी उसमें से करनी है। मैं क्या करूँगा, मेरे पास बुक पहले से ही अवेलेबल है, उसकी जो भी वोकेबलरी है मैं उसकी PDF बना के टेलीग्राम ग्रुप पर सेंड कर दूंगा। और अगर आपके पास पहले से ही अवेलेबल है लूसेंट की बुक A.K. ठाकुर की इंग्लिश के लिए, तो वहाँ से आप वोकेबलरी ज़रूर करें। अब बात कर लेते हैं मैथ्स की।
तो मैथ्स में लूसेंट, अरिहंत और एनसीईआरटी इन्हें आप फॉलो कर सकते हैं। इन्हें कैसे कैसे पढ़ना है? लूसेंट या अरिहंत अगर आप कोई सी भी बुक ले रहे हैं, एसके भी ठीक है, तो आपको पूरी वो सॉल्व करनी है, सारा वहाँ से पढ़ना है। अगर मैं एनसीईआरटी की बात करूँ तो एनसीईआरटी में आपको कैसे करना है, जितने भी शुरू के क्वेश्चन हैं वो सारे आपको लगा के देख लेने हैं। जितने भी चैप्टर्स हैं उन सभी के फॉर्मूलाज आपको रटे हुए होने चाहिए बिल्कुल। मिनिमम 4 क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं, मिनिमम 4 क्वेश्चन सिर्फ फॉर्मूला आएगा मैथ्स के अंदर, सिर्फ फॉर्मूला होगा। और 5 से 6 क्वेश्चन ऐसे आएंगे ईजी, मतलब पेन उठाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी उनमें, इतने ईजी आएंगे 10 क्वेश्चन अगर आपने मैथ्स पूरा पढ़ लिया। जितने भी फॉर्मूले हैं वो सारे पढ़ने हैं, बेसिक टू मॉडरेट क्वेश्चन सारे करके जाने हैं। ठीक है गाइज। फिजिक्स की मैं अगर मैं बात करूं तो फिजिक्स में एनसीईआरटी, लूसेंट, अरिहंत इन 3 से आप पढ़ सकते हैं। अगर बुक्स की बात करूं तो लूसेंट सबसे बढ़िया है, और अगर आप एनसीईआरटी से पढ़ेंगे और भी बढ़िया है। लेकिन एनसीईआरटी में आपको फिर टॉपिक वाइज पढ़ना पड़ेगा। पूरी एनसीईआरटी अगर आप पढ़ने जाएंगे अभी तो 2 महीने में एनसीईआरटी ख़त्म नहीं होता है। हालांकि अभी बहुत टाइम है एग्ज़ाम होने में। अगर देखा जाए तो दिसंबर, जनवरी, फरवरी 80 डेज़ आपके पास अभी भी हैं, 80 डेज़। लेकिन फिर भी मैं 60 डेज़ की स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ, क्योंकि पता नहीं आपके पास तक वीडियो कब तक पहुँचेगा ये। ठीक, तो एनसीईआरटी में आपको सिर्फ सेलेक्टेड टॉपिक्स पढ़ने हैं। अगर आपको नहीं पता है सेलेक्टेड टॉपिक्स कौन से हैं तो चैनल पर पहले से ही वीडियो पड़ी हुई है, आप उसे देख लीजिएगा। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप उन जो है टॉपिक्स को देख लीजिएगा। अभी अगर मैं टॉपिक्स भी बताने जाऊँगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा, उतना टाइम अभी नहीं है। ठीक, अब बात कर लेते हैं हम रागा की। तो रागा को आप यूट्यूब से कवर कर सकते हैं इजीली। रीजनिंग और जीके के आप वीडियोस देखते रहिए। ठीक, यूट्यूब पे आप जो है मेरा चैनल फॉलो कर सकते हैं, बैक बेंचर्स। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर किसी को मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आए या हर किसी को मुझसे पढ़ना ही अच्छा लगे। तो आप जो है किसी और चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं। और चैनल्स की अगर मैं बात करूँ तो परमार सर का भी काफ़ी अच्छा चैनल है, और स्टडी आईक्यू से जो है आप पढ़ सकते हैं। बाकी मैं वाईफाई स्टडी आपको बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा। कोई बुराई मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ, लेकिन वहाँ पे बकचोदी ज़्यादा होती है और पढ़ाई कम होती है, और हमें करनी है पढ़ाई, बकचोदी नहीं करनी है। ठीक, अब बेस्ट चैनल्स की बात कर लेते हैं। तो मैथ्स के लिए आप कहाँ कहाँ जा सकते हैं? द ट्यूटर्स अकेडमी, एम्बोलेचो मैथ्स, जेहू इंस्टीट्यूट, एग्जाम्पल और उत्तम करियर इंस्टीट्यूट। इन्हें जो है आप मैथ्स के लिए देख सकते हैं। मैथ्स के लिए काफ़ी अच्छे चैनल हैं। अगर आप मुझसे पूछो तो मैं सजेस्ट करता आपको, सबसे पहले मैं जेहू इंस्टीट्यूट से पढ़ता, फिर मैं द ट्यूटर्स अकेडमी से पढ़ता, और फिर एम्बोलेचो मैथ्स से पढ़ता। मतलब पहले मैं जेहू इंस्टीट्यूट से सिलेबस ख़त्म कर लेता पूरा, बेसिक कॉन्सेप्ट अपने, फिर द ट्यूटर्स अकेडमी से पढ़ता, वहाँ पे क्वेश्चन मॉडरेट लेवल के होते हैं, और फिर मैं बस एम्बोलेचो मैथ्स पे आ जाता, ट्रिक्स देखता। 60 डेज़ का मेरा ये टारगेट होता, 20-20-20 इतने टाइम में मैं इन्हें बांट देता। अब अगर आप ऐसे पढ़ना चाहते हैं, किसी एक से ही पढ़ना चाहते हैं, तो उसमें भी कोई बुराई नहीं है, आप किसी एक को फॉलो कर सकते हैं अच्छे से। ठीक, एग्ज़ामपुर उत्तम करियर इंस्टीट्यूट आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। एग्ज़ामपुर पे भी काफ़ी अच्छी पढ़ाई चलती है, और उत्तम करियर इंस्टीट्यूट पे भी काफ़ी अच्छे से पढ़ाया हुआ है। इंग्लिश के लिए अगर मैं बात करूँ तो सेल्फ़ स्टडी सबसे बढ़िया रहेगी मेरे अकॉर्डिंग। अगर आप सेल्फ़ स्टडी नहीं करना चाहते हैं, रूल्स आपके समझ में नहीं आते हैं, तो आप राम सर यानी सुपर फास्ट इंग्लिश अकेडमी, डियर सर, इन्हें फॉलो कर सकते हैं रूल्स के लिए। सिर्फ रूल्स के लिए बता रहा हूँ, वोकेबलरी के लिए नहीं, सिर्फ रूल्स आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। अगर वोकेबलरी की बात करूँ तो आप स्टडी आईक्यू डालिएगा और उसके साथ में लिख दीजिएगा वोकेबलरी, स्टडी आईक्यू वोकेबलरी, तो आपको वोकेबलरी की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। 50-55 वीडियोज़ हैं, आपको सारी नहीं देखनी है, आपको जो है सिर्फ बेसिक वर्ड्स पढ़ने हैं। तो जहाँ पे आपको लगे कि यहाँ पे मॉडरेट वर्ड्स आने स्टार्ट हो गए हैं, आप वहाँ से उन्हें छोड़ सकते हैं। रूट वर्ड्स की आपको सारी वीडियो देख लेनी है स्टडी आईक्यू के ऊपर, जितने भी अवेलेबल हैं। जैसे साइड होता है एक रूट वर्ड, तो यहाँ से हमारे कई वर्ड याद हो जाते हैं, इन्फेंटिसाइड, होमिसाइड, रेजिसाइड। ठीक, तो ऐसे अगर आप रूट वर्ड से याद करेंगे तो आपको वोकैब जल्दी याद हो जाएगा। तो वोकेबलरी के लिए आप स्टडी आईक्यू को फॉलो कर सकते हैं। फिजिक्स के लिए अगर मैं बात करूं तो आरएस सर को फॉलो कर सकते हैं, फिजिक्स वाला को फॉलो कर सकते हैं, लक्ष्य एयरफोर्स को फॉलो कर सकते हैं, लर्न वे को फॉलो कर सकते हैं, मालवीय क्लासेस को फॉलो आप कर सकते हैं। हालांकि मैं जानता हूं सभी के बीच में सिर्फ एक ही नाम फेमस है, वो है आरएस सर, लेकिन जो मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है उसी के बेसिस पे मैं बोल रहा हूँ। अगर आप में से कोई आरएस सर से पढ़ता है तो प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, क्योंकि हर टाइम जो चीज़ें हैं वो आपके फेवर में नहीं होती हैं।
तो जब मैंने आर एस सर से स्टडी करी थी तो मेरे एग्ज़ाम में तो जो है उनका पढ़ाया हुआ आया नहीं था, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि उस बार नहीं आया था तो इस बार ना आए। आपको सेल्फ़ स्टडी भी करनी होती है, तो वो भी मस्ट है। तो मैं आर एस सर आपको सिर्फ सजेस्ट कर सकता हूँ, 100% मैं आपको नहीं बोल सकता फ़िज़िक्स के लिए, क्योंकि मैंने सिर्फ 2 ही टाइम्स जो है आर एस सर से पढ़ा था और दोनों टाइम्स में फ़िज़िक्स में रह गया था, तो तभी मैं एक्स ग्रुप के लिए तैयारी छोड़ दिया था। ठीक है, तो एक्स ग्रुप के लिए जो है आप आर एस सर के पास भी जा सकते हैं। फ़िज़िक्स वाला से आप अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो फ़िज़िक्स वाला से मैं बता रहा हूँ आपको कैसे पढ़ना है। आपको कोई भी टॉपिक फ़िज़िक्स वाला चैनल पे शुरू होता है उसके 2 से 3 वीडियोज़ ही देख लेने हैं। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप देखना चाहते हैं तो 4 वीडियोज़ बस, उसी के लेवल का आपको नेवी के एग्ज़ाम्स में देखने को मिलेगा। ठीक, लक्ष्य एयरफोर्स पे प्रैक्टिस सेट करवाए जाते हैं, लर्न वे पे भी आपको अच्छे से पढ़ाई होती है, वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं। मालवीय क्लासेस पे जो है आप पढ़ सकते हैं, वहाँ भी काफ़ी अच्छे से पढ़ाया जाता है। ठीक है गाइस, तो ये तो हुई फिजिक्स की बात। रागा की अगर मैं बात करूँ तो रागा पे मेरी जो टॉप 3000 क्वेश्चन की है वो तो PDF है। ठीक, अब उसमें चैनल का तो कुछ लेना देना ही नहीं है, वो तो आपको याद ही करनी है। टॉप 3000 क्वेश्चन है, उसकी PDF आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप PDF डाउनलोड करने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, मैं डेली कम्युनिटी टैब में जो है उसका एक पेज डाल दिया करूँगा, आप वहाँ से उसे डेली पढ़ लें, आपके ऊपर कोई बर्डन भी नहीं आएगा। तो टॉप 3000 क्वेश्चन जो है वो तो करने ही करने हैं। उसके बाद में अब मेरे चैनल पर टॉपिक वाइज स्टडी स्टार्ट होगी, तो अगर आप पढ़ना चाहें बैक बेंचर से पढ़ सकते हैं मेरे चैनल से, जिस पर आप वीडियो देख रहे हैं अभी। इसी चैनल पर जो है जीके की वीडियोज़ स्टार्ट होंगी। परमार सर से आप पढ़ सकते हैं, माई स्टडी दोस्त से आप जो है पढ़ सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं। तो किसी भी चैनल को आप फॉलो कर सकते हैं। मैं एक बार फिर बोल रहा हूँ, मेरा एम अपने चैनल का प्रमोशन करना नहीं है, मेरा एम है आपको सिलेक्शन दिलाना, और सिलेक्शन ही आपका भी एम होना चाहिए। ये नहीं कि मुझे तो ये टीचर अच्छे लगते हैं उन्हीं से ही पढ़ूँगा, सिर्फ आपको सिलेक्शन लेना है। आपका पूरा फोकस आपके सिलेक्शन पर होना चाहिए। आपको जहाँ से समझ में आता है आप वहाँ से पढ़ो, चाहे कोई टीचर कितना भी कहे कि मैं अच्छा पढ़ाऊँगा, मैं कराऊँगा, जहाँ से आपको अच्छा लगता है वहाँ से पढ़ो। ठीक, अब यहाँ पे एक बात आपको ध्यान रखनी है, जो काफ़ी कैंडिडेट गलती करने हैं। सेल्फ़ स्टडी जो है वो मस्ट है आपके लिए। आप जितना भी दिन में पढ़ाई करते हैं, आपने अगर मान लो 4 घंटे पढ़ाई की, आपने मान लो 100% पढ़ाई करी आज, तो उस 100% में से 60% सेल्फ़ स्टडी आपकी होनी चाहिए। अगर आप 2 घंटे मैथ्स को पढ़ रहे हैं तो 2 घंटे मैथ्स को पढ़ने में 1 से लेकर सवा घंटा तक आपका जो है वो सेल्फ़ होना चाहिए बिल्कुल। यही कैंडिडेट जो है गलती करते हैं, वो रीजनिंग की वीडियोस देख रहे हैं बस यूट्यूब पे दबा उनकी प्रैक्टिस कुछ कर नहीं रहे हैं, तो घंटा फ़ायदा नहीं होने वाला। फ़िज़िक्स के लिए आप वीडियोस देख रहे हो, नोट्स बना नहीं रहे हो, प्रैक्टिस उनकी कर नहीं रहे हो, तो घंटा फ़ायदा आपको नहीं होने वाला कुछ भी। आपको जो है सेल्फ़ स्टडी को समझना पड़ेगा, सेल्फ़ स्टडी ही आपको सिलेक्शन दिलाएगी। एक बार को ऐसा हो सकता है कि यूट्यूब से पढ़ने वाला कैंडिडेट सेलेक्ट ना हो, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता कि जिसने सेल्फ़ स्टडी करी है अच्छे से वो सेलेक्ट ना हुआ हो। ठीक, तो सेल्फ़ स्टडी करिए, इंटरनेट को बस उतना प्रयोग कीजिए जितनी आवश्यकता है। अगर आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है तब आप इंटरनेट के हेल्प के लिए जाइए। इन 3 सब्जेक्ट्स की मैं बात कर रहा हूँ, मैथ्स, इंग्लिश और फिज़िक्स। रागा के लिए तो आप जीके में क्या समझना, जीके तो बस याद करना है। अब यहाँ पे जीके में कुछ कैंडिडेट्स को ये प्रॉब्लम आती है कि जो जीके वो पढ़ते हैं उन्हें ये समझ नहीं आता कि कौन सा टॉपिक पढ़ूँ, क्या इंपॉर्टेंट है। तो यस, आप यूट्यूब फॉलो कर सकते हैं जीके के लिए। ठीक, अब टॉपिक वाइज जो है ज़रा कुछ समझ लेते हैं इसे सेक्शन वाइज। इंग्लिश में पैसेज 4 से 5 नंबर का आता है, रूल्स 10 से 15 नंबर के, वोकेबलरी 5 से 7 नंबर की आती है। ठीक, तो यहाँ पे आपको स्टडी आवर्स जो मेरे अकॉर्डिंग जैसे मैंने किया था, तो 15 मिनट आप जो है डेली पैसेज पढ़िए, 45 मिनट्स आप रूल्स पढ़िए और 30 मिनट आप वोकैब पढ़िए। ठीक, इतना आपको कर लेना है बस। मैथ्स के लिए 25 टॉपिक है मैथ्स के अंदर, एक डेली आपको एक टॉपिक करना है। यहाँ पे स्टडी हार्स नहीं देखने, आपको एक टॉपिक कर लेना है। आज मैंने डिफरेंशिएशन पढ़ लिया, रूल्स पढ़ लिए, उसके जितने भी रूल्स है, जितने भी फॉर्मूलाज है, बेसिक कंसेप्ट है, सारे पढ़ लिए। अगले दिन मैंने 50 क्वेश्चन लगा लिए डिफरेंशिएशन के, डिफरेंशिएशन ख़त्म। ऐसे ही फिर इंटीग्रेशन, ऐसे ही सेट्स, ऐसे ही लिमिट, सारे जो टॉपिक हैं वो आपको ऐसे ही ख़त्म कर लेने हैं। तो 30 दिन में मैं मान सकता हूँ आपके जो है ये ख़त्म हो जाएंगे जो टॉपिक हैं, और बाकी के 30 दिन आपको सिर्फ प्रैक्टिस कर लेनी है। ठीक, 60 डेज़ का ये प्लान है मैथ्स का। इंग्लिश का तो आप बस ये मान के चल लीजिए, सिर्फ 1 मंथ्स के अंदर आप सारे रूल्स पढ़ डालेंगे,
फिर बचे हुए 1 मंथ्स में आपको उन्हें रिवाइज़ करना है और वोकेबलरी वैसे ही चलता रहेगा। डेली के डेली रिवाइज़ करना है वोकेबलरी को। ठीक, फिजिक्स के लिए अगर मैं बात करूँ तो थ्योरी से 12 से 14 नंबर का आएगा, न्यूमेरिकल 7 से 8 नंबर का आएगा। थ्योरी बहुत डीप आता है। तो अब थ्योरी के मैंने कुछ चैप्टर लिखे हैं और न्यूमेरिकल के, ये जो है मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको सिर्फ यहीं से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जब आप पढ़ने जाएं तो आप इसी सीक्वेंस में पढ़ें। सबसे पहले लॉज ऑफ मोशन, वर्क एनर्जी, पावर, ग्रेविटेशन, ऑसिलेशन वेव्स, ऑप्टिक्स, कम्युनिकेशन सिस्टम, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। न्यूमेरिकल्स के लिए थर्मोडायनेमिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, करंट, इलेक्ट्रिसिटी ऑफ मैटर एंड रेडिएशन। इन्हें आप पढ़ लीजिए फिजिक्स के लिए। मतलब इस सीक्वेंस में पढ़िए, पहले लॉज ऑफ मोशन, फिर वर्क एनर्जी एंड पावर। अब यहाँ पे आप एक गलती मत कर लीजिएगा मेरी बात मान के कि मैंने पहले लॉज ऑफ मोशन लिखा है तो लॉज ऑफ मोशन स्टार्ट कर दिया, चाहे उसमें कुछ भी ना आता हूँ। आपको सबसे पहले इजी से स्टार्ट करना है। जो भी आपको इजी लगता है पूरी फिजिक्स के अंदर आप वहाँ से स्टार्ट कर दो। वहाँ से स्टार्ट करने के बाद में फिर मॉडरेट पे जाओ, फिर हार्ड पे जाओ। अगर शुरू में ही हार्ड को पकड़ लोगे, जैसे मैंने लॉज ऑफ मोशन लिखा है, आपको बहुत हार्ड लगता है लॉज ऑफ मोशन, तो पहले लॉज ऑफ मोशन पे मत जाइए। अगर आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो है ये ईज़िली समझ में आता है तो आप यहीं से शुरुआत कर दीजिए। बस आपको सिलेबस ख़त्म करना है, इतना आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं हम रागा के लिए। वीडियो जो है काफ़ी बड़ा होता जा रहा है, ठीक है, तो लेकिन आप पूरा देख लीजिएगा। रागा के लिए अगर मैं बात करूँ तो जैसे कि मैंने बताया, इसका जो रेशो होता है वो ऐसे होता है। अगर जीके 15 नंबर की आएगी तो 8 की रीजनिंग आएगी, 8 की जीके आएगी तो 15 की रीजनिंग आएगी, और 2 से 3 क्वेश्चन करंट अफेयर्स के आएंगे। करंट अफेयर्स के लिए आपको चिंता करने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। करंट अफेयर्स आपको लास्ट के 2 से 3 महीने की आएगी, और उसमें भी 1 से 2 क्वेश्चन तो आपको सिर्फ मुख्यमंत्री वगैरह के ही मिल जाएंगे। तो करंट अफेयर्स के लिए बिल्कुल भी आप टेंशन मत लीजिए। यहाँ पे वीडियोस आपको मिलेंगी। फरवरी में एग्ज़ाम होगा ना, तो फरवरी में ही हम करंट अफेयर्स ख़त्म कर लेंगे। फ़िलहाल के लिए आप डेली करंट अफेयर्स देख सकते हैं। जैसे आप मॉर्निंग वॉक पे जा रहे हैं या फिर सुबह सो के ही उठे हैं लेकिन नेश्ती में बेड पे ही पड़े हैं, तो तब आप वीडियो प्ले करके बस अपना सुन लो, एक बार देख लो ध्यान से। बस ये इतना ही आपको करना है करंट अफेयर्स के लिए अभी। ठीक, जीके के लिए आपको सिर्फ यूट्यूब को फॉलो करना है, पीडीएफ पढ़ सकते हैं आप। और रीजनिंग के लिए आपको रेलवे के अभी काफ़ी सारे एग्ज़ाम हुए 2018 में, 2019 में भी हुए, उनके जो है क्वेश्चंस आप लगा लीजिए। रीजनिंग के 3-4 हज़ार क्वेश्चन है, अगर उन्हें आपने लगा लिया, ज़रूरी नहीं है सीरी डेली 100 क्वेश्चन लगाने हैं, डेली 200 क्वेश्चन लगाने हैं, 50-60 जितने भी लगा पाओ लगा लो। रीजनिंग के क्लास देखनी है, मतलब रीजनिंग को इतना कोई ज़्यादा हार्ड लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आप अभी खाली बैठे हो, फ्री माइंड हो, दोस्तों के साथ गप्पे शप्पे मार रहे हो, तो तब बीच में अगर टाइम मिले अपना कोई भी वीडियो चलाई रीजनिंग के टॉपिक की, जैसे फिगर वाली वीडियो चला ली, तो फिगर वाली वीडियो चला के उसे 2 की स्पीड पे करो, कान में हेडफोन लगाओ और सुनो आराम से अपना। अगर लगता है कि ये रूल्स अच्छा है, मुझे पसंद आ रहा है, नोट्स बना लो, नोट कर लो उसे कॉपी में, कहीं पे नोट कर लो। ठीक, पीडीएफ डाउनलोड कर लो। आजकल तो सभी चैनल पीडीएफ डाउनलोड करवाते हैं, अपनी जो भी कंटेंट वो देते हैं, तो पीडीएफ डाउनलोड कर लो। पीडीएफ को 2-3 बार देख लो दिन में, कहीं आ जा रहे हो। मतलब आपका जो है एम होना चाहिए बस सिलेक्शन से पहले कुछ भी नहीं देखना है। कहीं घूमने जा रहे हो वहाँ पे भी आप पढ़ सकते हो, सब काम हो सकते हैं। फ्री माइंड का मतलब ये नहीं होता है कि फ्री तो बस, अब अगर आपने गैप लिया है 2 घंटे का, तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब 2 घंटे में पढ़ाई का कुछ देखूंगा ही नहीं। उस 2 घंटे में आप हल्की हल्की चीज़ें देख सकते हो। जैसे आप दोस्तों के साथ घूमने जा रहे हो तो तब जीके की वीडियो कान में लगा के सुन लो। ठीक, अगर मन नहीं है तो मत करो, ऐसे आप कर सकते हो। करूँ तो आप ऑफलाइन प्रैक्टिस सेट और ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट, 2 प्रैक्टिस सेट होते हैं। मेरी नज़र में जो बेस्ट है, जो मुझे लगता है मेरे ओपिनियन में कि ये बेस्ट है, तो वो है लूसेंट, करतार, एसके और अरिहंत। लूसेंट, करतार, एसके, अरिहंत, इसी सीक्वेंस में आप बाई कर सकते हैं। लूसेंट नहीं है करतार कर लो, लूसेंट करतार दोनों ही बाई नहीं कर पा सकते, एसके कर लो। अगर ऑनलाइन की बात करूँ तो मोनो क्लास पे आप देख सकते हैं। परीक्षा ऐप पे जो है 10 टेस्ट सीरीज़ आती हैं, अवेलेबल हैं, आप इन्हें जो है बाई कर सकते हैं। बेंचर्स 40 कोड जो है आपको यूज़ करना है। ठीक, और इतना ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं है, 150 से 200 रुपये का ही आपको ही पड़ेगा। अगर आप बेंचर 40 कोड को यूज़ करेंगे तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। बाकी आप जो है, मैं फोर्स नहीं कर रहा हूँ कि आपको करना ही करना है, ये आपके ऊपर डिपेंड है टोटल। अब आपको जो है बस एक पॉइंट्स याद रखना है, 50 मिनट्स आपको मिलेंगे क्वेश्चन सोल्व करने के लिए। 60 मिनट मिलेंगे वहाँ पे तो, लेकिन आपको 50 मिनट्स में ही क्वेश्चन को सोल्व करना है। अब इम्पोर्टेंट कुछ पॉइंट्स बता रहा हूँ, इन पॉइंट्स को अगर आप कर पाते हैं, अपनी सिलेक्शन लेने तक आप फॉलो कर पाते हैं, तो आपके लिए इससे बढ़िया कुछ भी नहीं हो सकता। एवरीडे स्टडी इज़ मस्ट। देखिए कई बार क्या होता है,
मान लो चाचा की शादी है, या कोई एक्सपायर हो गया घर में, या फिर आप बीमार हो गए, कुछ भी हो सकता है। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको हर दिन पढ़ाई ही पढ़ाई हो। तो क्या होता है, मान लो 4 दिन आप बीमार हो गए, तो 4 दिन का आपका सिलेबस छूट गया। तो उसमें क्या होता है कि हम सोचने लगते हैं कि यार अब तो 4 दिन की छूट गई, 5 दिन की, 1 हफ्ते की छूट गई। नहीं, जब भी आप ठीक हो जाओ तुरंत वापस से स्टार्ट कर दो पढ़ना। जैसे आप पहले पढ़ते आ रहे थे वैसे ही स्टार्ट कर दो। हमेशा ध्यान रखिएगा, जो स्ट्रेटेजी मैंने आपको बताई है, अगर आपने पहले स्ट्रेटेजी कभी फॉलो करी थी और इससे आपको सिलेक्शन नहीं मिला था, तो आप स्ट्रेटेजी को बिल्कुल भी फॉलो मत करिए। क्योंकि जिस स्ट्रेटेजी को आपने पहले अपनाया हो और उससे आपका सिलेक्शन नहीं हुआ हो, तो इसका मतलब ये है या तो आपने उस स्ट्रेटेजी को फॉलो नहीं करा है, या फिर वो स्ट्रेटेजी आवश्यकता है। ठीक है, तो ये आप जो है हर दिन पढ़ाई मस्ट है, हर दिन आपको पढ़ना ही पढ़ना है। देखिए कई बार क्या होता है, हमारा पढ़ने का दिल नहीं करता। जैसे मान लो आज है, मौसम अच्छा हो रहा है भाई, घर में मेहमान आए हुए हैं, सभी यार दोस्तों के साथ घूम रहे हैं, कभी कभी होता है ऐसा। तो ज़रूरी नहीं है उस दिन भी आप पढ़ो, उस दिन आप क्या कर लो, रिवीजन कर लो। क्योंकि उस दिन अगर आप पढ़ने भी बैठोगे तो भी कुछ घंटा समझ में नहीं आने वाला, क्योंकि दिमाग आपका कहीं और होगा। तो उस दिन आप सिर्फ रिवीजन कर लो। ठीक, उसके बाद में ऑलवेज़ भी मोटिवेटेड, हमेशा आपको मोटिवेट रहना है अपने गोल की तरफ। कई बार आपको जो है, मैं बता रहा हूँ आपको, सिर्फ 10 या 15 दिन पढ़ते ही आपको 100% बता रहा हूँ, आपके मन में ये आएगा कि मैं यार छोड़ दूँ, मैं 3 बार रह गया हूँ, मैं 4 बार रह गया हूँ, मेरे बस का नहीं है। लेकिन उस स्थिति में आपको खड़े रहना है, क्योंकि जो कुछ अलग बंदे होते हैं वो कुछ अलग ही करते हैं। 10-15 दिन पढ़ के हर कोई सोचता है कि चल यार बहुत हो गया, अपने बस का नहीं है। तो अगर आपको उन सभी की तरह रहना है तो आप 10-15 दिन पढ़ के छोड़ दीजिए। लेकिन जो कुछ अलग होते हैं, जो आगे भी पढ़ते रहते हैं, तो आपको वैसे ही बनना है अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो। वर्दी की तरफ देखिए बस, कभी भी आप डिमोटिवेट हो, एयरफोर्स की वर्दी देख लेना, आप मोटिवेट हो जाएंगे अगर आप सच्चे दिल से तैयारी कर रहे हैं एयरफोर्स के लिए। वरना अगर आप सिर्फ बस ऐसे ही फॉर्म भर दिया, एग्ज़ाम दे देंगे, तो वो बात जो है वो अलग है। ठीक, स्टार्ट फ्रॉम द इजी टॉपिक, जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप हार्ड टॉपिक को लेके चलेंगे या मॉडरेट टॉपिक को भी लेके चलेंगे, तो आप जो है बहुत जल्दी डिमोटिवेट हो जाएंगे। और डिमोटिवेट ही आपको नहीं होना है। जो डिमोटिवेट चीज़ है ना, ये अच्छे अच्छे पहाड़ को हिला देती है और अच्छे से अच्छे व्यक्ति को नीचे डाल सकती है। और जो अपने आप से खुद से सेल्फ मोटिवेटेड होता है ना, वो कुछ भी कर सकता है, उसे कोई भी रोकने वाला नहीं होता, क्योंकि उसे किसी भी चीज़ की कुछ चिंता नहीं होती है। वो सिर्फ अपने से मतलब रखता है, वो सिर्फ अपने से ही उम्मीदें रखता है कि मैं ये कर सकता हूँ। वो दूसरे से कभी उम्मीदें नहीं रखता कि हाँ वो जो है वो मुझे कुछ करके देगा तभी मेरा कुछ काम होगा। वो सेल्फ मोटिवेटेड होता है, वो सेल्फ से करता है जो भी करता है। गिव क्रेडिट टू योर सेल्फ एंड मेक स्मॉल गोल्स, ये जो ज़्यादा कैंडिडेट है वो यही गलती करते हैं। स्मॉल गोल्स नहीं बनाते, बस बना लिया कि फ़िज़िक्स ख़त्म करनी है। ख़त्म कैसे करनी है ये भी तो पता होना चाहिए। ख़त्म तो करनी है, पर ख़त्म कैसे करनी है? तो ख़त्म ऐसे करनी है, आपको स्मॉल गोल्स बनाने हैं कि आज जो है मुझे फ़िज़िक्स के अंदर पढ़ लेना है टाइम स्पीड डिस्टेंस, ठीक है, वर्क एनर्जी पावर, मुझे ये पढ़ लेना है, आज ख़त्म कर देना है। तो इसे आप ख़त्म करिए। और जैसे ही आप ख़त्म करें ना, आप जो है अपने आप को क्रेडिट दें, कुछ भी क्रेडिट दें। जैसे कि मैंने मान लिया कि आज मुझे जो है 50 क्वेश्चन सोल्व करने हैं डिफरेंशियल के, तो जैसे आप डिफरेंशियल के 50 क्वेश्चन सोल्व करो ना, उसके बाद में कुछ भी आप कर सकते हो, अपने आप को शाबाशी दे सकते हो। कुछ बाज़ार में कुछ खाने चले जाओ, वहाँ पे कुछ खा पी के आ जाओ कि हाँ भाई आज तो मैं गाजर का हलवा खाऊँगा, मैंने जो है 50 क्वेश्चन सोल्व कर लिए। ठीक, तो ऐसे जो है आप क्रेडिट दें अपने आप को, उससे आपका मोटिवेशन, सेल्फ मोटिवेटेड आप रहेंगे, बढ़ेगा आपका मोटिवेशन। एक बात को हमेशा ध्यान रखिएगा, कभी भी निगेटिविटी में मत रहना। अगर कुछ कैंडिडेट कहीं पे बोल रहे हैं कि भाई ऐसे पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता, तुरंत वहाँ से चले जाओ। क्योंकि आप अंदर से कितना भी मोटिवेट हो जाओ, जो सोसाइटी है ना, अगर ऐसी नेगेटिव चीज़ों में रहोगे तो आपके अंदर नेगेटिविटी ज़रूर जाएगी, 100% जाएगी। ठीक, तो ये नहीं है कि हाँ कोई नहीं, उन्हें कहने दो, मैं सुनता रहूँगा और अपने काम में लगा रहूँगा, ऐसा नहीं होता है। आप हमेशा बस उन्हीं के पास बैठिए जो आपको बढ़ावा दे सकते हैं, उनके पास मत बैठिए जो नेगेटिविटी खोजते रहते हैं। ठीक, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ए डे फॉर रिवीजन, रिवीजन के लिए एक दिन आपको रखना ही रखना है हफ्ते में, सैटरडे या संडे, जो भी आपका दिन हो, जिस दिन आपको लगता है 5 दिन यार मुझे पढ़ने का टाइम कम मिलता है, जैसे किसी को दुकान पे जाना होता है, मतलब हफ्ते में 2-3 दिन तो ऐसे पढ़ते ही हैं जिस दिन ज़्यादा बिजी आप रहते हैं। तो उसमें से एक दिन कोई ऐसा छाट लो जिस दिन आप सबसे ज़्यादा बिजी हो, तो उस दिन आप बस रिवीजन कर लेना। ठीक, जब आपको प्रैक्टिस सेट सोल्व करने हैं तो आपको सारे क्वेश्चन देखने हैं। ये जो है 90% कैंडिडेट्स के साथ होता है, जो पढ़ने वाले कैंडिडेट्स होते हैं
वो एग्ज़ाम के टाइम भी पहले ही क्वेश्चन से लेकर चलेंगे और सारे सोल्व करते चलेंगे। आपको ऐसे नहीं करना है। कोई भी प्रैक्टिस सेट आप अगर ऑनलाइन भी सोल्व करो चाहे ऑफलाइन भी सोल्व करो, 50 मिनट का टाइमर लगाओ और उस 50 मिनट में टारगेट बनाओ कि मिनिमम अगर मैं सोल्व भी नहीं कर पाया तो मैं 100 के 100 क्वेश्चन देख के तो ज़रूर रहूँगा। और जब आप 100 के 100 क्वेश्चन देखोगे तो 100% मैं गारंटी लेता हूँ 50 क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे जिन्हें आप कर सकते हो और 100% अच्छे से कर सकते हो। और उन्हें 50 से 60 पे पहुँचाने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी और वो मेहनत आपको मिलेगी पढ़ाई से, क्योंकि पढ़ाई में इंटरेस्ट बढ़ाओगे तभी आपको जो है सफल आप होंगे आगे के लिए। ठीक, तो बस अब आखिर में एक ही बात कहना चाहूँगा कि आपका हार्ड वर्क ही जो है आपको सक्सेस दिला सकता है। कभी भी लाइफ में कोई शॉर्टकट नहीं होता। अभी एक बात लिखी है, इस बात पे ज़रा गौर करिएगा, सफलता एक दिन में नहीं मिलती पर एक दिन ज़रूर मिलती है। जो 3-3 4-4 बार फेल होकर बैठे हुए हैं ना, अगर वे सोच रहे हैं कि नहीं होने वाला, आप यहाँ पे ध्यान दीजिए। अगर आप भगवान को मानते हैं तो भी और नहीं मानते हैं तो भी, अगर आपने मेहनत करी है सच में और आप भगवान को मानते हैं तो आपको उस पर विश्वास भी होगा। आप इतना ज़रूर विश्वास रखिए कि अगर आपने मेहनत करी है तो वो जो भगवान है वो आपकी मेहनत कभी भी रखेगा नहीं, वो आपको ज़रूर आपकी मेहनत देगा। ठीक, इतना विश्वास आपको होना चाहिए अगर आप उसकी पूजा कर रहे हैं, उसे मानते हैं। और अगर आप उसे नहीं मानते हैं तो फिर तो आपको करना ही करना है खुद, क्योंकि दुनिया तो भाई मतलबी है, दुनिया तो हमें कुछ देगी नहीं। जो करना है खुद ही करना है। भगवान भी नहीं है हमारी मदद करने के लिए, क्योंकि भगवान को हम मानते नहीं हैं। तो अब तो जो करना है हम ही करना है, कोई भी नहीं आएगा इसे करने के लिए, इसे हमें खुद ही करना है। तो एक दिन में सफलता नहीं मिलेगी, एक दिन पढ़ के 2 दिन पढ़ के नहीं मिलेगी, लेकिन आप पढ़ते रहो। जब तक पढ़ते रहो तब तक आप सफल ना हो जाओ, क्योंकि एक दिन सफलता ज़रूर मिलेगी। ठीक है गाइस, तो बस यही आपको बताना था। अब मैं बैक बेंचर्स इस वीडियो में आपसे विदा लेता हूँ। मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मिलूँगा और जो एयरफोर्स वाई ग्रुप, नेवी MR, एयरफोर्स एक्स एंड वाई सभी के लिए मैं स्ट्रेटेजी लेके आऊँगा 1 by 1। और स्ट्रेटेजी ये 15 तारीख तक फिनिश हो जाएगी और 15 से हम अपना जीके स्टार्ट कर देंगे और उसे पढ़ लेंगे। ठीक है गाइस, तो बस यही आपको बताना था। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो ये 32 मिनट आपको मुझे देने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको अच्छी लगी हो और अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करिएगा। मैं नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ। जय हिंद, जय भारत।